बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाइयों दोस्तों सज्जनों, की हाल चाल है ਤੁਹਾਡੇ अपने YouTube चैनल ट्रैक्टर लाइफ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ भाई ट्रैक्टर लैके आए MF 240 मॉडल 1991। ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਰਿਵਿਊ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਰ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤਾਂ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਬਿਲਕੁਲ ਮਾੜੀ ਹੈ। ਸੌਰੀ 91 ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮਾਡਲ ਹੈਗਾ 88 ਮਾਡਲ ਹੈ, 91 नहीं गा। पहले वीडियो 91 ਦੀ ਬਣਾਈ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ अच्छा 88 मॉडल है भाई, गोल बत्तियां दे विच है। तो इस जनाब आप रिव्यू कर रहे हैं। बैटरी इस मेरे ख्याल है नवी नहीं रखी, बैरल सलफ चुकती है। थल्ले दा इंजन भाई नवा होया, बिल्कुल सारा इंजन जीरो होया खड़ा। तो टायर भी ये नवे ने, इस वजह तो ट्रैक्टर भी चंगा है। नक्का भाई खोल के देंगे, क्रिंक वलैती है, पंपर भी लग्या है, हुक भी लगी है, छत भी लगी है। जनाब ट्रैक्टर की कंडीशन है। टायर तकरीबन ये 14 ने पे ने। बाकी तो कपड़े कुपड़े एडे कुछ चज देखो नहीं गए। बाकी आ काबले भी कोई एडे खास कोई ज़्यादा देसी लगे ने, थोड़े वलैती फिरते हैं टूपा के काबले। बाकी कड़ा पिंजन ठीक है, नक्का खोल के देंगे, मिर्चले अंडा बदले हुए हैं। ट्रैक्टर तो डिमांड भी दसनी है। टायरों के सिर से विकना। बाकी रिमां प्लेटा शलेटा कौन लगी, इंजन भी नवा हो है, यानी कि मेन दोनों काम ही ये क्लीयर ने। बाकी उठू का कंडीशन तुम देखते हो, सारा टुटा भज्जा ही है। अंडा इस टाइम एक नवे मॉडल का पाए हुए। बाकी उठू की कंडीशन है भाई, ये 87-88 है, 87-88। बहरहाल इनू आप 87 मॉडल ही गिनांगे। तो इस तुहानू कीमत भी दसने है, इस नंबर भी भाई लाने आप। अगले टायर ये दरमियाने ने, अद्धे एक ने। पंपर इन बड़ा वध नहीं लगा, लेकिन बेतुका जिहा ही है। हुक भी लगी हुई है। तो इस मालिक डिमांड तो कर लेने 4 लाख रुपया। बहरहाल कुछ 3.5 के लागे बनेगा। साढ़े नाल पार्टी भी आई हुई सी, उन्होंने 3,40,000 रुपये लाया है, लेकिन उन्होंने नहीं दिता। ये उत्ते बनेगा 70,000 पे आ गया। इस बार डिमांड 4 लाख कर देने। तो अगर किसी भाई ने चाहिए होवे तो 3.5 या 60-65 हज़ार का बन जाएगा। वीडियो पसंद है लाइक तो शेयर कर दियो। ट्रैक्टर खरीदने वास्ते जल्दी रब्ता करो। अस्सलाम वालेकुम।